एक बार की बात है, एक छोटा सा तोता जंगल में उड़ते उड़ते एक खजूर का बीज पाता है। वो खुशी खुशी उसे जमीन में लगाता है और रोज पानी देता है। धूप, पानी और तोते के प्यार से छोटा बीज धीरे धीरे बड़ा होकर एक ऊंचा खजूर का पेड़ बन जाता है। एक दिन पेड़ पर मीठे मीठे खजूर लगते हैं। तोता खुशी से चहकते हुए पूरे जंगल को बुलाता है। सब मिलकर खजूर खाते हैं और तोते से कहते हैं, तुमने मेहनत और प्यार से बड़ा कमाल कर दिखाया।